मैडम यहाँ पे बोल चालू है। हाँ ना यहाँ पे सर यहाँ से स्टार्ट कीजिए सर। फर्स्ट कैमरा सर यहाँ पे भी सर यहाँ पे एक बार यहाँ पे I'm very happy because my family is here to watch it, and we're excited to screen the episodes to our friends and family. And I think now we're ready to kickstart and show it to the world. And I think it's a very it's something that we're all very proud of. It's a very good show. Okay, so you're here with the cake. Is there any special plan? Like, it's my director's birthday, so I'm surprising him. We are probably going to cut a cake, hopefully not smash it in his face. Okay, so we'll like to know what type of character are you playing and what kind of story it is. It's a story on a gangster based on a real life incident, a couple of real life incidents. Loosely based on a person that everybody's aware of. The character in the show is called Shiv Prakash Shukla, and he was a goon in the 90s, very notorious, very daring, और ये रंगबाज टाइप के थे, इसलिए द शो का नाम रंगबाज है। तो आप देखिए, एंड आई एम प्लेइंग अ रिसेप्शनिस्ट फ्रॉम क्लार्क सवद, और मैं लखनऊ से हूँ, तो मैं एक लखनऊ की लड़की का रोल प्ले कर रही हूँ, एंड दैट टू इन द 90s, तो बहुत मजा आया करने में। ओके सो आला, व्हेन वी टॉक अबाउट वेब सीरीज, देयर आर मेनी वेब सीरीज व्हिच हैव ऑलरेडी कम विद अ वेरी स्ट्रांग कंटेंट, सो व्हाट अबाउट दिस, हाउ मच स्ट्रांग इज लाइक दिस कंटेंट ऑफ दिस कंटेंट? I think it's a very good story. You can't compare one gangster story to another. Love stories bhi to itni sari banti hain, lekin it depends upon how you present a story. This has been presented very differently. It's a human side of somebody's life, and you know, we have not tried to immortalize anybody. We have not tried to glorify anybody's life. We're just telling a story, a simple story about somebody's beginning, middle and end. So I think it's got enough masala, it's got a lot of romance, it's got a lot of drama, it's got everything that you want. So it's quite power packed, family packed, everything packed. Okay, so year is on its end. What are your special plans for this festival season, like Christmas and New Year? Christmas, I have to attend a Christmas party, which I have to annually attend, and it's a very dear friend's Christmas party. And New Year's, I'm going to spend with my family. Okay, one wish is for you. Have a safe New Year. Have a fantastic New Year. Try to spend it with your loved ones, because those are the only special people that will be in your life. So go out there, have fun, party hard, and don't have a hangover the next day. Thank you. Thank you. Wait.
फैमिली है, फ्रेंड्स है, क्या कहना चाहेंगे? और नर्वसनेस भी है, मतलब जो आपने पूरा काम किया है 3-4-5 महीने मशक्कत से, अब नाउ इट्स इन द पब्लिक डोमेन, नाउ एवरीबडी विल सी इट एंड एवरीबडी विल टेल अस व्हाट दे थिंक. एंड ऑल्सो एक्साइटमेंट है यार, बिकॉज आई थिंक वॉट एवर द रिएक्शन वी गॉट फॉर द शो टिल नाउ देव बिन वेरी वेरी पॉजिटिव. सो अच्छा भी लग रहा है. बट हाँ, अब देखते हैं, अभी पहली स्क्रीनिंग ऑलमोस्ट स्टार्ट हो गई है, तो अभी आएंगे लोग नीचे उतर के और पता चल जाएगा कि शो अच्छा है या नहीं. ओके, नर्वसनेस की बात की है आपने, आपका लुक अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छा है, पोस्टर पे भी अच्छा है, बाकी काफ़ी काम किया है, तो नर्वसनेस क्यों है? क्योंकि अभी नहीं यार, नए काम को लेके हमेशा नर्वसनेस होती है. मतलब आपको ऑफकोर्स आपने इसीलिए किया है क्योंकि आपको अच्छा लगा, बट क्या वो लोगों को अच्छा लगेगा या नहीं, वो एक हमेशा सवाल दिमाग में होता है. सो आई थिंक दिस इज़ द फर्स्ट टाइम एनीबडी फ्रॉम आउटसाइड इज़ वॉचिंग इट. सो ऑफकोर्स हमें तो पसंद ही है, तभी किया है. आई जस्ट होप जितना हमें पसंद है उतना लोगों को भी आए. और क्या चाहिए? अगर हम बात करें वेब सीरीज की, तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंटेंट के साथ अभी वेब सीरीज आने लग गई है, काफ़ी सारी अच्छी बात है. हाँ, तो ये कितना कॉम्पिटिटिव फील कर रहे हैं इसके लिए? यार मैं बिल्कुल कॉम्पिटिटिव नहीं फील कर रहा, क्योंकि हमारा शो दूसरे मतलब ये अलग शो है. मतलब दिस इज़ अ न्यू शो, जो पुराने शो आ गए उनसे कोई कंपैरिजन नहीं है, ना कि कोई कंपटीशन है. वो अपने राइट में बहुत अच्छे हैं. इसका जो इसकी जो डेस्टिनी होगी वो इसको मिलेगी. आई थिंक ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट उस चीज़ पे करना चाहिए कि कंपटीशन से ज़्यादा कि आप अपना शो कैसे बनाते हैं. अगर आप उसी सेंस से ऑपरेट करेंगे कि यार दूसरे का हमसे अच्छा है या हमारा उससे अच्छा है, तो आई थिंक अच्छा शो कभी बन नहीं पाएगा. आई थिंक वी हैव टू वर्क ऑन द मटीरियल, दैट इज़ अ स्क्रिप्ट, एंड वंस यू वर्क ऑन द स्क्रिप्ट तो हमें ये सारी चीज़ें सोचने की बिल्कुल ज़रूरत है. जी आप बताइए सर. अभी तक निकला नहीं है भाई, अभी अभी मैं वो गोरखपुरिया निकल जाती है मुंह में, बे वे, अबे सुनो बे, इधर आओ बे, ये निकल जाता है. बट आई थिंक नाउ आई हैव टू डिटैच यार, नाउ टुमारो इट्स आउट देयर इन द पब्लिक डोमेन फॉर पीपल टू सी, एंड आई हैव टू लेट गो ऑफ हिम. सो बहुत प्यार से यार, बहुत मुझे बहुत प्यार है ये कैरेक्टर. आई डोंट नो व्हाई, आई थिंक आई फील जेन्युइनली कनेक्टेड टू हिम. सो अभी थोड़ी डिफिकल्टी हो रही है, बट आई थिंक जैसे ही रिलीज हो जाएगा तब तो मेरे हाथ में ही नहीं है ना, तब दोनों यार. जब आई थिंक जब जो ये कैरेक्टर हैं, जब इनकी डेथ हुई तब मैं 6 साल का था भाई. अगर मिला भी होता तो मुझे याद नहीं होता. क्या बात, इसमें क्या बात है, इसमें क्या बात है, ये क्या बात है, ये क्या बात है. यार मैं ना मैं बड़ा हुआ दिल्ली में, मैं रहता हूँ बम्बई में, तो मैं हूँ एक शहरी लड़का. तो आई थिंक जो एक कैरेक्टर है गोरखपुर का है, तो मुझे अपने अंदर का सिटी बॉय निकालना था. बहुत जो अर्बननेस आ जाती है हमें जस्ट डे टू डे रहते रहते, आई थिंक उसको तोड़ना मेरे लिए थोड़ा मुश्किल था. थोड़ा डायलेक्ट पे भी काम किया, थोड़ा गोरखपुरी एक्सेंट पकड़ने की कोशिश की. अब तो वो अच्छा है या नहीं वो तो अब जनता जनार्दन बताएगी, फिर पता चलेगा. मैं अभी फाइंड आउट कर रहा हूँ यार मैं किस तरह का एक्टर हूँ. एंड आई थिंक कोई भी एक्टर ना एक जगह नहीं आता है, वो हर फिल्म टू फिल्म चेंज होता है. बिकॉज कुछ किरदार आपके बहुत करीब आ जाते हैं और कुछ किरदारों को आप जेन्युइनली पकड़ नहीं पाते हो, कि उनको समझ ही नहीं पाए, वो आप बस कर गए. सो आई थिंक स्विच ऑन स्विच ऑफ या रहता है नहीं रहता है, वो फिल्म टू फिल्म डिपेंड करता है. यार मैं पॉलिटिक्स में बहुत था कॉलेज में ना, तो उसमें बहुत बड़े लड़ाई दंगे हुए, बट किसी को ऐसे फिजिकली किसी को इतना हर्ट नहीं किया कि पुलिस स्टेशन जाना पड़े या हवालात में रहना पड़े. बट हाँ, एक वो दबंगनेस कॉलेज में होती है. व्हेन यू इन कॉलेज तो गर्म खून होता है, लड़ाई वड़ाई बहुत पसंद होती है, और आपके सीनियर्स भी ऐसे मिल जाते हैं जो आपको आगे पुश करते कि जाओ लड़के आओ, तो तब हो जाता है. बट आई थिंक इतना दबंग मैं जीवन में कभी नहीं था. ओके, साल खत्म होने वाला है जी, और फेस्टिवल सीजंस भी ऑन है, क्रिसमस एंड न्यू ईयर है, कोई स्पेशल प्लानिंग कर? नो, आई जस्ट वांट टू स्पेंड दिस टाइम विद माय फ्रेंड्स. आई थिंक आई एम ट्रैवलिंग नाउ फ्रॉम 26th ऑनवर्ड्स, 2-3 जगहें जा रहा हूँ, तो घूम फिर के आऊँगा आई थिंक 1st week ऑफ जैन में, फिर वापस काम रिज्यूम करूँगा. तो हैं कुछ प्लान्स, बट अब पर्सनल प्लान्स हैं मैम. ओके, बिसाइड्स दिस, यू नो नसीरुद्दीन शाह जी ने अभी एक इंटरव्यू में अभी अभी कहा है, तो नसीर भाई से पूछिए आप, उन्होंने कहा है, तो मैं क्या कह सकता हूँ उस पर. आपका पॉइंट ऑफ व्यू उसके ऊपर जानना चाहेंगे कि मतलब मैंने कल एक चीज़ कही थी कि मेरे नलके में पानी नहीं आ रहा था. अब उसका पॉइंट ऑफ व्यू आप और किसी से पूछेंगे? नहीं पूछेंगे. आई थिंक नसीर भाई ने कहा है, नसीर साहब ने कहा है, कुछ सोच के कहा होगा, वो उनका पॉइंट ऑफ व्यू है, एंड वी शुड लीव इट एट दैट. अब उनके पॉइंट ऑफ व्यू पे मेरा पॉइंट ऑफ व्यू क्या है क्या, और फिर मेरे पॉइंट ऑफ व्यू पे किसी और का पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, तो इसमें तो ये एंडलेस है यार. आई थिंक आपको रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए एज जर्नलिस्ट्स
कि आप किसी को भी आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कोट ना करें. मुझे नहीं पता नसीर साहब कहाँ थे उस वक्त, उनसे क्या सवाल पूछा गया और उन्होंने क्या बोला. आप अभी मुझे एक स्टेटमेंट बोलेंगे कि नसीर साहब ने ये बोला है और मुझे उस पर रिएक्ट करना है, तो आई थिंक दैट्स अनफेयर यार, मेरे पे भी, नसीर साहब पे भी, और जो लोग ये देखेंगे उस पर भी. बस एक लास्ट विश हो जाए, योर विश. Here's wishing all the viewers who are watching me right now a merry Christmas and a very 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 happy new year. Thank you. कैसे पाएंगे एक सेकंड, यहाँ पे, यहाँ पे राइट. थैंक यू. वसूली भाई लग रहे हैं. आया
हेलो यहाँ पे राइट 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 Thank you, ma'am. You've come for my show. Thank you.